गुस्से में पता नहीं हम लोग क्या क्या कर बैठते हैं। इन एनिमल्स का कोई कसूर नहीं रहता है, लेकिन फिर भी हम इन्हीं पे गुस्सा निकालते हैं। और मुझे ज़रूर पता है कि ऐसी वीडियो को कोई भी ना शेयर करेगा ना लाइक करेगा, क्योंकि क्या जाता है यार, एनिमल्स हैं, मर गए जी गए, कुछ मतलब नहीं रहता है। तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और सेव एनिमल्स एंड सेव योर लाइफ।